गाइस सो वेलकम टू रीवा। तो ये आज हमारा फर्स्ट डे है। तो आप देख सकते हो दिस सिटी इज़ रियली रियली ब्यूटीफुल। एंड अभी टाइम है रात का 4 बज चुका है और मैं अभी घूमने निकली हूँ क्योंकि दिन में यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा गर्मी होती है और इतना ज़्यादा चला नहीं जाता। काफ़ी अच्छा जगह है। इट्स लाइक अ कॉम्बिनेशन ऑफ कुछ नॉर्वे जैसा भी दिख रहा है और ऑब्वियसली इटली है, ठीक है। और काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेंट है। मुझे वेनिस से ज़्यादा ये पसंद आया क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पीछे बड़ा सा पहाड़ है और मौसम काफ़ी ज़्यादा गर्मी है बट आई थिंक आई कैन टॉलरेट बिकॉज़ हवा बहुत ही बहुत ही ठंडा आ रहा है। और आप देख सकते हो हम जा रहे हैं लेक पे। अभी यहाँ का जो फेमस लेक है वहाँ पे जाएंगे। और वाओ अभी लेक आ चुका है मेरे पीछे, आप देख सकते हो लेक है। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो हम यहाँ पे 3 दिन के लिए रहने वाले हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे लोकेशन वाइज 3 डेज़ में कहाँ कहाँ जाऊँगी, आप सभी का ट्रिप करके दिखाऊँगी। एंड कीप कनेक्टेड। सो गाइस अभी लेक आ चुका है, आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा डेकोरेशन किया है और सन ऊपर है और हम जा रहे हैं। Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm, the stars and the moon. Teach me. सो गाइज़ अभी मैं ये टनल के बीच में हूँ, आप देख सकते हो। तो ये टनल बेसिकली आप देख सकते हो, ये पहाड़ है ऊपर, ठीक है। ये पहाड़ है ऊपर और पहाड़ को खोद के बीच में बनाया गया है और इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया है गवर्नमेंट में जस्ट टूरिस्ट अट्रैक्शन के लिए। और यहाँ पे इतना ज़्यादा ये भी एक
पॉइंट है जहाँ पे टूरिस्ट आने के लिए पसंद करते हैं, क्योंकि यहाँ पे साइकिलिंग, दिस रूट इज़ ओनली फॉर साइकिलिंग। यहाँ पे आप सिर्फ साइकिलिंग और आप वॉकिंग कर सकते हो, आप गाड़ी वगैरह लेके नहीं आ सकते हो। और आप देख सकते हो पूरा टनल है, मैं पीछे करके आपको दिखाती हूँ। आप देख सकते हो पूरा टनल है, ठीक है। तो गवर्नमेंट में इतना ज़्यादा इन्वेस्ट किया है, इतना ज़्यादा इन्वेस्ट किया है। तो आप यहाँ पे देखो एक लेक है सामने वाला, एक मिनट, यहाँ पे मैं, ये लेक के नीचे बड़ा सा, ठीक है। तो बीच में ये टनल खोद के पहाड़ के बीच में बनाया गया है। सो गाइज आप देख सकते हो यहाँ पे टनल है, सिर्फ साइकिलिंग कर सकते हो। और आप देख सकते हो नीचे ऐसा वाला बड़ा सा लेक है जो काफ़ी ज़्यादा गहरा है। और ये मैं काफ़ी दूर चल के आ चुकी हूँ, कल मैं साइकिलिंग करूँगी और आप सभी को दिखाऊँगी व्यूज़ कैसा दिखता है। सो गाइज ये काफ़ी अच्छा टनल लगा मुझे। आप देख सकते हो यहाँ पे अच्छे से डेकोरेशन किया गया है और थोड़ा एक्टिव बनाने की कोशिश की गई है। और आप यहाँ पे आप देख सकते हो क्यूट छोटे सा व्यू है, मैं आपको आगे से फिर दिखाती हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो पहाड़ खोद के बनाया गया है, आप, मैंने बताया था आपको। Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echo